गाइस अभी मैं नेपाल में हूँ और रेड बुल पीने की इच्छा हुई थी, तो रेड बुल हम लोग लेकर के आए हैं। एक ऐसा रेड बुल है जो आपने शायद पहले नहीं देखा होगा। ये देखिए गाइस, रेड बुल, नेपाल का बना हुआ रेड बुल। पी के देखते हैं। दोस्तों आपने कफ सिरप पिया होगा, ये सेम उसका ठंडा वर्जन है, रेड बुल इन नेपाल।